हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? गाइस, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो वॉच कर रहे हैं या आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब का बटन नीचे दिया हुआ है ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं तो उसकी अपडेट्स आपको मिल जाएं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, मैंने ये फ्लिपकार्ट से आटा गूँथने के लिए परात ऑर्डर की थी। तो ये सेट ऑफ 2 ऑर्डर मैंने की थी और ये मुझे 399 के प्राइस में मिली थी। तो ये 400 रुपये में 2 परात मुझे मिली थी इस तरह से। सो ये 24 इंचेस परात हैं जैसा कि आप देख रहे हैं एंड काफ़ी बड़ी हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। और इसकी जो स्टेनलेस स्टील की क्वालिटी है बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, हल्की क्वालिटी का स्टील है, बहुत भारी नहीं है। बट हाँ, मुझे एक एवरेज प्रोडक्ट लगा और इसके रिव्यूज़ भी काफ़ी अच्छे दिए हैं। तो लिंक इनकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। बाय बाय गाइस।